सो हे नमस्कार दोस्तों, कैसे रहे आप लोग। स्वागत है फ्रेंड आज की इस वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम करने वाले एक गेमिंग पीसी बिल्ड, और ये गेमिंग पीसी बिल्ड रहेगा स्पेशली गेमिंग के लिए। और जो लोग भी बजट में रहकर एक 1080p की गेमिंग करना चाहते हो तो ये वीडियो उन्हीं लोगों के लिए। और यहाँ पर मैं आपसे इतना ही कहना चाहूँगा कि काफ़ी सारे लोग क्या करते हैं कि गेमिंग पीसी बिल्ड करना है, गेमिंग पीसी बिल्ड करना है, इसी वजह से 1,80,000 वगैरह ऐसे जो कि पैसे स्पेंड कर एक जो कि पीसी बिल्ड करवा के लेते हैं। नो डाउट वहाँ पर आपको परफॉर्मेंस अच्छी देखने के लिए मिलेगी, लेकिन उतनी ही परफॉर्मेंस में आज आपको एक 45,000 के रुपीज में करके देने वाला हूँ। और इसमें आपको जितने भी FPS मिलेंगे, जो भी आप ग्राफिक्स लेवल के साथ खेलेंगे, वो यार सच में काफी ज्यादा अच्छा आपको देखेंगे। यहाँ पर आप सारे ही गेम जो कि आप 1080p अल्ट्रा लेवल पर खेल सकते हो, सारे ही गेम में आपको 60 या फिर 70% के FPS आपको एवरेजली देखने के लिए मिल जाएगा। और मैं मानूंगा अल्ट्रा लेवल में एक जो कि 1080p लेवल गेमिंग करना चाहते हो तो वहां पर एक 60 या फिर 70 जो कि FPS आपको देखने को मिल रहे हैं, वो मोर देन इनफ है। यहाँ पर आप काफी तरह से स्मूथली गेमिंग कर सकते हो। साथ ही साथ इस जो कि पीसी बिल्ड में जितने भी जो कंपोनेंट मैंने यूज किए वो काफी ज्यादा लेटेस्ट है, अभी आपको यहाँ पर से देखने के लिए मिले मार्केट में। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि पुराने कोई भी कंपोनेंट्स यहाँ पर हम यूज करने वाले, पुराने कोई भी कंपोनेंट्स यहाँ पर जो कि हम यूज नहीं करने वाले हैं। साथ ही साथ ये जो कि पीसी बिल्ड रहेगा वो आपको लॉन्ग टर्म चलेगा। ऐसा नहीं कि यहाँ पर जो कि पीसी बिल्ड किया और आने वाले जो कि फ्यूचर प्रूफ नहीं रहेगा। तो फ्यूचर में जितने भी जो कि गेम्स आपको देखने को मिलेंगे उनको जो कि 1080p लेवल पर प्ले करने में यहाँ पर हमेशा ही आपको एक अच्छे से फ्रेम रेट देने में कैपेबल रहने वाला है। और जो कि इस वीडियो में हम करने वाले फुल्ली पीसी बिल्ड जो कि आपको कॉस्ट देखने को मिलेगी वो रहेगी 45,000 रुपीज के साथ में। तो चलिए फटाफट से नजर डालते हैं इसके जो कि कंपोनेंट के ऊपर, वो लास्ट में बात करते हैं इसके कुछ जो कि वर्डिक्ट के बारे में। तो चलिए सबसे पहले करते हैं इस जो कि वीडियो को शुरू। तो वीडियो शुरू करने से पहले इस वीडियो को एक लाइक कर दिया ताकि मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन मिल सके आपकी तरफ से। साथ ही साथ अगर आप गेमिंग रिलेटेड कंटेंट में इंटरेस्टेड हो तो मेरे चैनल पर आप जो कि सब्सक्राइब करके साथ का बेल आइकन प्रेस करते हो, क्योंकि मैं हमेशा ही गेमिंग और जो कि पीसी रिलेटेड अपने चैनल पर वीडियोस डालते रहता हूं। तो आई होप कि आपको भी इंटरेस्ट रहेगा, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके सबका बेल आइकन प्रेस। चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस जो कि पीसी कंपोनेंट का सबसे ज्यादा मेन इंपॉर्टेंट पार्ट वो है प्रोसेसर। तो यहाँ पर मैंने प्रोसेसर बाय किया है वो है Ryzen 5 3500, और यहाँ पर आपको 6 कोर 6 थ्रेड का यहाँ पर सपोर्ट देखने के लिए मिल जाता है। साथ ही साथ इसकी अगर प्राइसिंग की बात करें तो ये आराम से आपको मार्केट में 10,000 रुपए के प्राइस सेकंड से लेकर 11,000 रुपए के प्राइस सेकंड में देखने के लिए मिल जाता है। ये प्रोसेसर के बारे में कहेंगे तो यार एक जो कि 1080p लेवल की गेमिंग करने में एक काफी ज्यादा बढ़िया एक जो कि प्रोसेसर माने जाएगा। वो राइजन के साथ आता है तो यहाँ पर को नो डाउट गेमिंग आपको काफी अच्छी देखने के लिए मिल जाएगी। लेकिन सिर्फ इसमें एक ही दिक्कत है, अगर आप गेमिंग के साथ स्ट्रीमिंग करना चाहते हो तो ये उतना कैपेबल नहीं है। लेकिन हाँ, अगर मेन आपकी प्रायोरिटी है गेमिंग ही तो ये आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन होने वाला है। और इसके साथ हमने बहुत सारे पीसी बिल्ड भी किए हैं, हमेशा ही रिजल्ट इसके साथ हमें काफी अच्छे देखने के लिए मिले। तो इसी वजह से इसे मैंने इस जो कि पीसी बिल्ड में इंक्लूड किया है। यहाँ पर आपको 1080p लेवल की गेमिंग करने में ये मानूंगा एक आज के टाइम में काफी ज्यादा अच्छा ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाता है। अब बात करते हैं इसी पीसी बिल्ड का मदरबोर्ड के बारे में। तो वो हमने लिया है MSI की तरफ से MSI V450 Pro VDH Max। अगर इसकी बात करें तो ये यार काफी अच्छा मानूंगा कि एक गेमर्स के लिए जो कि बजट में रहकर गेमिंग पीसी बिल्ड करते हैं उनके लिए एक जो कि वरदान माना जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हमें सारे वो जो कि फीचर देखने के लिए मिल जाते हैं। अगर आप किसी भी प्रोसेसर को ओवरक्लॉक करने चाहते हैं तो थोड़ा बहुत जो कि ओवरक्लॉकिंग इसके साथ आप कर सकते हैं। एकदम हाई एंड लेवल के आपको ओवरक्लॉकिंग यहाँ पर देखने के लिए नहीं मिलेगी। साथ ही साथ यहाँ पर आपको 4 रैम के स्लॉट देखने के लिए मिल जाते हैं, जहाँ पर आप मैक्सिमम 64 GB की आप यहाँ पर रैम लगा सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पर हमें एक अच्छी बात देखने के लिए मिल जाती है कि M.2 का स्लॉट भी इसमें हमें देखने के लिए मिल जाते हैं। अगर आप फ्यूचर में कोई अपडेट करना चाहते हो, आपको पीसी को एक सुपर फास्ट तरीके से बनाना चाहते हो, तो आप M.2 यहाँ पर जो कि स्लॉट देखने के लिए मिल जाते हैं, जिसे आप अपडेट भी कर सकते हैं बाद में। साथ ही साथ अगर इसकी प्राइसिंग की बात करें तो ये आराम से 6,500 रुपए के अराउंड आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। इसके प्राइस लगभग एक ही रहती है। तो मेक श्योर अगर आप इस जो कि पीसी बिल्ड के मदरबोर्ड के बारे में देखेंगे तो ये काफी अच्छा मदरबोर्ड है, एक जो कि बजट सेगमेंट में देखा है। साथ ही साथ अगर बात करते हैं इस जो कि पीसी बिल्ड की रैम्स के बारे में, तो यहाँ पर हमने जो कि रैम्स लिए वो है कोर्सर की तरफ से कोर्सन वेंजल LPX Max, जो कि 8 GB की 2 स्टिक रहेगी। हमें यहाँ पर जो कि 16 GB की मैक्सिमम जरूरत रहेगी, रिक्वायरमेंट रहेगी, और ये हिसाब से कोर्सर की रैम हमें काफी अच्छी देखने के लिए मिल जाती है। अगर इसकी फ्रीक्वेंसी की बात करें तो ये मिलेगा आपको 3200 मेगाहर्ट्ज पर। और हमेशा ही आपको पता रहेगा राइजन के प्रोसेसर हमेशा ही हाई फ्रीक्वेंसी वाले रैम को प्रेफर करते हैं, तो ये आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन बनने वाले। साथ ही साथ अगर इसकी प्राइसिंग की बात करें तो 2 स्टिक की एक जो कि पैक हमें देखने के लिए मिल जाते हैं, और ये पैकेज हमें देखने को मिलेगा 6,400 रुपए का कुछ जो कि प्राइस सेकेंड में। और हाँ भाई, इसमें आपको RGB देखने के लिए नहीं मिलेगी, लेकिन हाँ अगर आपको परफॉर्मेंस चाहिए तो वो इसमें आपको भर भर कर देखने के लिए मिल जाएगी। साथ ही साथ में जितने भी कंपोनेंट आपको यहाँ पर बता रहा हूँ उन सारे की बेस्ट बाइंड लिंक आपको
डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने के लिए मिल जाएगी, जहाँ पर जाकर अगर आप कोई भी प्रोडक्ट खरीदेंगे तो उससे आपको चैनल को सपोर्ट देखने के लिए मिलेगा। साथ ही साथ अगर बात करते इस पीसी बिल्ड का मेन कंपोनेंट और गेमिंग का मेन कंपोनेंट वो है इसका ग्राफिक्स कार्ड। और यार अभी जो कि मार्केट में है ना ग्राफिक्स कार्ड के बारे में काफी है ना ऑप्शन हमें देखने के लिए मिल रहे हैं, लेकिन 1080p लेवल के लिए एक ही मैं आपको बोलूंगा जो कि इस टाइम में आपको काफी बेस्ट परफॉर्मेंस दिला कर देता है, वो है इनो 3D का 1650 सुपर। अब इस ग्राफिक्स कार्ड के बारे में कहने की कोई भी बात नहीं यार, 1080p लेवल में अल्ट्रा गेमिंग अगर आप करना चाहते हो तो ये आपके लिए एक बेस्ट और एक बेस्ट ऑप्शन होने वाला है, यहाँ पर कहने की कोई भी बात नहीं। साथ ही अगर इसकी बात करें तो यहाँ पर आपको वीडियो रैम मिल जाएगी जो कि 4GB की, साथ ही साथ जो कि टाइप यहाँ पर आपको मिलेगी वो DDR6 की टाइप की जो कि मेमोरी आपको देखने के लिए मिल जाती है, यानी कि यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस में कोई भी कमी देखने के लिए नहीं मिलेगी। इसे पावर अप करने के लिए आपको लगेगा 6 पिन कनेक्टर जो कि इसे पावर सप्लाई से आपको लेना पड़ेगा, तो यहाँ पर आपको इतनी पावर की कंजप्शन को भी कोई प्रॉब्लम यहाँ पर देखने के लिए नहीं मिलेगी। साथ ही साथ अगर इसके प्राइस की बात करें तो अराउंड ये जो कि 14,000 रुपये के प्राइस सेगमेंट में देखने के लिए मिल जाता है। हाँ 14,000 रुपये में देखा जाए तो थोड़ी सी कॉस्ट हो चुकी है, लेकिन मेरे हिसाब से अभी भी इस जो कि प्राइस सेगमेंट में इससे अच्छा आपको कोई दूसरा ग्राफिक्स कार्ड देखने के लिए नहीं मिलेगा। साथ ही साथ अगर आपको 1080p लेवल की गेमिंग करनी है तो ये आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। अगर आप इसमें से कोई भी कंपोनेंट यूज नहीं करेंगे, मैंने जितने भी आपको बताया तो ना यूज करें, मुझे कोई भी मतलब बुरा नहीं लगेगा। लेकिन हाँ अगर आप जो कि 45,000 में एक जो कि पीसी बिल्ड कर रहे हैं तो वहां पर ग्राफिक्स कार्ड आप यही चूज कीजिए। मेरी एक जो कि भाई की तरफ से आप बोल सकते हो, मेरी एक अच्छी राय आप मान सकते हो कि ये ग्राफिक्स कार्ड आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन रहने वाला है। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर पावर सप्लाई की, तो यहाँ पर हमने जो कि पावर सप्लाई ली है वो है कोर्सर की तरफ से 450 SMPS जो कि यार मोर देन इनफ है। इस जो कि पीसी बिल्ड के रिक्वायरमेंट देखा जाए तो उसके लिए एक अच्छा ऑप्शन यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। साथ ही साथ इस जो कि पावर सप्लाई की बात करें तो कोर्सर जैसे ब्रांड की तरफ से आती है और एक कोर्सर का मोस्ट जो कि बाइंग प्रोडक्ट है, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस है वो आपको काफी अच्छी देखने के लिए मिलेगी। साथ ही साथ ये पावर सप्लाई भी देखा जाए तो यार काफी ज्यादा अच्छा देखने के लिए मिल जाता है। इसकी जो कि वायर्स वगैरह जो भी हमें ठीक ठाक देखने के लिए मिल जाते हैं, तो यहाँ पर आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने के लिए नहीं मिलेगी। साथ ही साथ यहाँ पर अगर बात करते हैं स्टोरेज की, तो यहाँ पर हमने जो कि बाय के 1 TB के WD हार्ड ड्राइव यहाँ पर जो कि बाय के जो कि हमारे रॉ फाइल वगैरह रखने में या फिर हमारे गेम्स वगैरह रखने में हमारी बात करते हैं इस जो कि स्टोरेज में दूसरा ऑप्शन की, तो वो हमने यहाँ पर SSD इंक्लूड किया है, क्योंकि हाँ भाई जो कि हमारा विंडोज रहता है उसे बूटअप करने में काफी ज्यादा टाइम वगैरह निकल जाता है, इसी वजह से हमारा जो कि विंडोज है वो रहेगा हमेशा हमारे जो कि SSD में। तो ये आप अपने प्रेफरेंस पर ले सकते हो। यहाँ पर मैंने 120 GB की ली है, आप इसमें जो कि और भी ले सकते हैं अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से, लेकिन मैं मानूंगा आप इस जो कि प्राइस सेगमेंट में देखा जाए तो आप एक SSD जरूर इंक्लूड कीजिए। ये जो कि SSD 120 GB की यहाँ पर देखा जाए तो ये आपको मिलेगी अराउंड 1600 रुपये के आसपास, तो इसे आप जरूर बाय करें। यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस है वो एक अलग ही लेवल की देखने के लिए मिल जाएगी। अब बात करते हैं कैबिनेट की, तो यार कैबिनेट यहाँ पर मैंने ना कम प्राइस सेगमेंट में एक ऐसा कैबिनेट निकाल के लाया हूँ जो कि यार RGB के मजे तो आपको भर भर कर देता है, साथ ही साथ प्रीमियमनेस भी है ना काफी अच्छी देखने के लिए मिल जाए। तो ये हमने लिया है एरोकुलो का बोल्ट कैबिनेट। तो इस कैबिनेट की प्राइस की सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, वो आपको देखने के लिए मिलेगी 2,700 रुपये, और 2,700 रुपये में आप सिर्फ इसका फ्रंट पैनल और जो कि बैक पैनल देख लीजिए यार कितना अल्टीमेट लेवल का देखने के लिए मिल जाता है। क्वालिटी में कोई भी आपको डिफेक्ट या फिर कोई भी कमजोरी देखने के लिए नहीं मिलेगी। यहाँ पर आपको प्राइस में बिल्ड क्वालिटी में काफी अच्छा है। साथ ही साथ यहाँ पर आपको टेम्पर ग्लास जो कि ऑफर करता है, साथ ही साथ RGB देखेंगे यार इसकी जो कि वो यार सच में काफी अच्छे। ऐसे अगर जो कि कोर्सेल या फिर बोल सकते हैं अगर ये जो कि कैबिनेट वगैरह निकालता तो इसकी प्राइस मेरे हिसाब से अराउंड 6 या फिर 7,000 रुपये रहता, लेकिन ये जो कि नया ब्रांड है इसी वजह से इसकी प्राइस आपको कम देखने के लिए मिल रही है, तो जल्दी से इसे जो कि लूट सकते हो आप। इसकी भी जो कि बेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने के लिए मिल जाएगी। यहाँ पर आपको जो कि RGB के मजे है ना वो आपको काफी अच्छी देखने को मिल जाएगी। साथ ही साथ मैग्नेटिक डस्ट फिल्टर भी आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। साथ ही साथ ना यहाँ पर जो कि एक कंप्लीट पैकेज यहाँ पर जो कि एक बनकर आता है, तो ये आपके लिए काफी अच्छा होता है। तो ये यहाँ पर हमारे जो कि पीसी कंपोनेंट सारे जो कि कंप्लीट होते हैं, और अगर इसकी जो कि प्राइसिंग अगर आप जोड़ेंगे तो आई लगभग 45,000 के आसपास। तो हमने जो कि सारे कंपोनेंट है वो लेटेस्ट में आए हुए उसे सब कुछ यहाँ पर जो कि इंक्लूड किया है, और 1080p लेवल करने के लिए मैं मानूंगा इससे अच्छा पीसी बिल्ड आपके लिए हो नहीं सकता है। आपके लिए एक बेस्ट जो कि ऑप्शन है जो कि होने वाला है। आई थिंक मेरे हिसाब से वीडियो थोड़ी सी लंबी हो रही है, लेकिन फिर भी हम जान के लेते हैं
एक जो कि फाइनल वर्डिक्ट के बारे में। तो यहाँ पर आपको 1080p लेवल की कोई भी गेमिंग पीसी आप बनाना चाहते हो, जहाँ पर आप अल्ट्रा में कोई भी गेम खेलना चाहते हो 1080p लेवल में, और वहाँ पर आपको आराम से 60 या फिर 70 के आसपास आपको फ्रेम रेट देखने के लिए मिलना चाहते हैं, तो ये आपके लिए एक पीसी बिल्ड, एक होनेस्ट में बोलता हूँ, एक काफ़ी अच्छा पीसी बिल्ड है। यहाँ पर अगर आप पैसे डालते हो तो मैं मानता हूँ कि पैसे कहीं भी जो कि वेस्ट नहीं जाने वाले, इन सारे जो कि कंपोनेंट्स आपको वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड करते हैं। तो ये है हमारा जो कि कंप्लीट पीसी बिल्ड। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, ताकि मुझे थोड़ी सी मोटिवेशन मिल सके, ताकि मैं और वीडियो आपके लिए लेके आ सकूँ। साथ ही साथ ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ का बेल आइकन प्रेस करें, क्योंकि मैं हमेशा ये जो कि चैनल पर पीसी टिप्स एंड ट्रिक्स और गेमिंग के रिलेटेड वीडियो डालते रहता हूँ। तो मेक श्योर चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो बस यार इस वीडियो के साथ इतना ही, मिलता हूं आपको नई से इन्फॉर्मेशन भरी वीडियो के साथ में। तब तक के लिए खुश रहे एंड गुड बाय।